चलिए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज एक शिवजी का एक क्वेश्चन है इस साइटल स्पिन का। शिव जी आपने बनाया मॉडल? शिव जी आए नहीं आए अभी? तो शिवजी ने बड़ा अच्छा मॉडल बना के भेजा है। नहीं सर, वो अमरावती के क्लास का मॉडल है सर, वो वहां पे लिखा हुआ है। नहीं, उन्होंने लिखा है इंटरनेशनल सुजोग रिसर्च सेंटर, उन्होंने अपना क्लिनिक का हो सकता है नाम दिया हो। ओके ओके, अभी आने के है वो ग्रुप मीटिंग में। बताएंगे वो उनको एक्चुअली विजुअलाइजेशन चाहिए। श्रुति जी का केस है ना, ये डिस्कस करना है क्या श्रुति जी? ये कॉन्स्टिट्यूशन निकल गया है श्रुति जी के केस का? जी सर, जो इंडिविजुअल में जो उन्होंने निकाला है वो तो ऑलमोस्ट करेक्ट है सर। डाउट कहाँ है इसमें? यूनिट में डाउट लग रहा है ना? जी सर, मैं भी एक्चुअली मैंने भी कॉन्स्टिट्यूशन अभी जस्ट राइट नाउ देखा, राइट नाउ फाइंड आउट किया मैंने, और पता नहीं उन्होंने क्यों डाला है, उनकी क्वेरी भी नहीं है कोई इसके इससे रिलेटेड। श्रुति जी हैं मीटिंग में? नहीं है सर। नो सर, शी इज नॉट देयर। सर मेरा एक क्वेश्चन था सर। हाँ बोलिए। सर इट इज टोल्ड दैट फ्रीक्वेंट कफ एंड कोल्ड कैन बी टाइप टू, नॉट सर्टेन, बट व्हेन यूबी इज डेफिशिएंट देन इज इट सर्टेनली टाइप टू सर? यस यस। नो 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 नॉट नो नो नो। यस सर, बिकॉज इन आर कोल्डनेस एंड आर ड्राइनेस कॉन्स्टिट्यूशन देन हाउ टू डिसाइड टाइप वन और टाइप टू? See, if UB is deficient, then we have to check. If they have R fear, R coldness is more and UB is deficient, then we have to take it as type 2 constitution. And in R coldness constitution, it is very difficult to decide whether it is type 1 and type 2. In R dryness also, sir, no? In R dryness constitution, both is plus. R dryness and R coldness constitution, it is a little bit difficult. Then we have to see whether they are following the organ clock or not. If they are following the organ clock, then we can find out. Otherwise, trial and error method only we have. Okay, sir. Actually, there was a little bit confusion between another that 5 p.m. meeting was or link was also working. So Shruti ji was there. So I think we need to. But in the group, I have sent the new link. No problem. So Trishul ji has sent another history, and but he will join a little bit late. So
So till then, we anybody can ask their question. And sir, can I ask one question? Yes, yes, sure. Sir, how to treat adenomyosis? Mm-hmm. Endometrium, shayad, yes. Uterus yes. Se bahar aane lagta hai, mm-hmm. So this is sometimes little bit difficult case, but we can go into the endometrium and we can do anti-creation. Okay, sir. Okay. तो उसको मतलब she is having profuse bleeding, too much bleeding. Yes, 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 yes. So we have to do anti-creation or heterosedation. So okay. So we can decrease the endometrial thickening. हाँ जी. And we can help. ठीक है सर, ठीक है. Or in 6 key in the branch you can go and sedate hotness and humidity in J also, that will also help. Hotness and humidity. Okay sir. ठीक है सर. Thank you. Nikita ji has asked, is the position of internal solar chakra and heat chakra of lunar diamond same? No. It's nearby. It's nearby, but it's not the same. It's not the same. And it's totally different. The lunar diamond is on digestive tract, okay? And the solar diamond is the diamond structure system. So they are very close actually, but not the same. So my question is, mm-hmm. how many joints, like for triagen we take, na? Along with 6-key treatment, how many joints we can take at a time? Like we give power to kidney or liver and pituitary and pineal. So how many joints we can take at a time? This is the advantage for triagen, that there is no limitation. There is no limitation. So we can take as much we can. But the professor used to say, we should try to use less needle. Okay, sir. So but if you are not putting needle, only colors with that, if you are doing needle and color, anything means that we should try to use less energy, so okay, that sir. That body can concentrate on few the root cause. Okay sir. But on sometime critical cases we need to use lot of organ involved, lot of organs, so that is different issue. That's why constitution treatment is always helpful, because by harmonizing the constitution, we are harmonizing everything. Okay, but we should try to work. But in some cases, we have to use more needles. Okay. Yes, sir. Because last few days, because of my sudden BP, because of my hot flushes were also there. So I was doing liver, kidney, and pituitary. And then for high BP again, I was taking few more things. So I asked Baba sir, and he told me some few more things, no? Mm-hmm. So I was thinking, I am taking 6-7 things. So it is right or wrong? I don't know. Sometime in acute condition or off condition is not coming under control. Yes, sir. Then we have to use more needles. Okay, so I did with color because I had to do it on right hand, so I was not able to do it by my own. So I did it with needles. Sorry, with color, but now it's under control, sir. It's now 130/80, so it's under control. Yes, you are fine right now. Hello, sir. सर पेशेंट का यूनिट कोल्डनेस कॉन्स्टिट्यूशन है और इंडिविजुअल में यांग कोल्डनेस कॉन्स्टिट्यूशन है, तो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से पेशेंट का पेन पूरा चला गया, लेकिन पेशेंट बोलता है जब मैं सिटिंग करती हूँ तो ही पेन आता है, एग्रीवेट होता है, तो उसमें कुछ अलग से कुछ देना पड़ेगा क्या सर? सिटिंग करने से मतलब बैठने से? हाँ, बैठने से ही आता है थोड़ा पेन. स्ट्रेंथन करना होगा, इसलिए एक्सरसाइज जरूरी हो जाती है. तो एक्सरसाइज करेंगे, मसल्स को स्ट्रेंथन करेंगे, तो फिर उनको पेन नहीं आएगा. एक्सरसाइज बोले तो V4 का करना पड़ेगा क्या? हाँ, V4 का करना है. अगर योगा में जाएंगे तो भुजंगासन, सलवा आसन कर सकते हैं.
तो क्योंकि क्योंकि मसल्स को स्ट्रेंथ जो है ना एक्सरसाइज से मिलता है, राइट। बाकी हम लोग लीवर के थ्रू मसल्स को सपोर्ट दे सकते हैं, मसल्स में एनर्जी को इंप्रूव कर सकते हैं, बट मसल का स्ट्रेंथ ताकत बढ़ानी होगी तो वो उसके लिए हमें एक्सरसाइज प्रॉपर करना होगा। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। जैसे कि हम लोग को फ्रैक्चर किसी को हो जाता है और प्लास्टर में रहना पड़ता है फॉर 6 वीक्स, 1.5 महीने से 2 महीने के लिए, उस टाइम हम अच्छा खा रहे होते हैं, विटामिन ले रहे होते हैं, लेकिन वो मूवमेंट नहीं होने की वजह से क्या होता है, जब प्लास्टर ओपन करते हैं तो वो मसल्स वीक हो जाता है, फिर हमें एक्सरसाइज करना होता है, राइट। तो इसका पावर क्या है कि इधर यूज इट और लूज इट, या तो हम एक्सरसाइज करेंगे तो हमें गेन होगा या फिर वो उसका पावर चला जाएगा। तो हमारे बॉडी में डिफरेंट मसल्स हैं, उसका प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं होने की वजह से उसका स्ट्रेंथ चला जाता है, जिसके कारण से ये बैक पेन एंड ऑल इसके भी रीजन होता है। और अगर ट्रीटमेंट करने से, डिफरेंट रीजन भी है, बट अगर ट्रीटमेंट करने से चला जा रहा है, वो नीचे बैठने से आ रहा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं वीकनेस है मसल्स में। तो उसके लिए एक्सरसाइज करना होगा। हमारे पास सुजोग के अपने एक्सरसाइज हैं, योगा फिजियोथेरेपी के अपने एक्सरसाइजेस हैं, लेकिन सिर्फ सैमोंगोंग का अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो उससे भी मसल्स में स्ट्रेंथनिंग होती है। सर वो सैमोंगोंग का V4 मुझे समझ में आ रहा ही नहीं सर। उसका वीडियो तो शेयर किया था किसी ने ग्रुप में? हाँ किया था, किया मैम ने, पिंकी कौर मैडम ने किया था। लेकिन वो उनकी जो लैंग्वेज है वो समझ में नहीं आ रही। वो एक बार एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा। और दूसरी केस ऐसा है सर, एवियन का केस है। तो एवियन में जो ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव करना है जॉइंट में, तो वो स्ट्रक्चरल सिस्टम से जाना बेहतर रहेगा या लेयर सिस्टम से जाना बेहतर रहेगा? ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव स्ट्रक्चर से जाके जॉइंट में जाके उसका ब्लड सर्कुलेशन कर सकते हैं। साथ में लंबर में भी करिए। ठीक है ठीक है। लंबर से ही ब्लड सर्कुलेशन डिस्टर्ब होता है, तो लंबर को और हिप जॉइंट को इन्वॉल्व करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। थर्ड स्टेज है तो सो हो जाएगा सर आराम से। साथ में डाइट वगैरह ठीक करिए, उनका लाइफ स्टाइल ठीक करिए, ठीक हो जाएगा। ठीक है सर, थैंक यू। सो YouTube में भूपिंदर मैम का सैमवांगोंग का बहुत अच्छा वीडियो है, तो आई कैन शेयर द लिंक इफ ही नीड्स इन द। हां हां हां, भेज दीजिएगा। थैंक यू मैम, प्लीज शेयर कर दीजिए। सर एक्चुअली V4 इज वेरी इजी, वी जस्ट नीड टू फोकस। हाथ को ना, इट्स V4 लेफ्ट एंड V4 राइट, सो द इजीएस्ट वे वी कैन डू इज आप अपना हाथ सीधा रखिए, if I say left and bend your wrist, that is the most easiest। हाँ जी, वीडियो तो सर मैंने शेयर किया था, लेकिन वो कह रहे हो समझ नहीं आ रहा मिंचुर सर का। एक बार वीडियो में आप क्लास ले लीजिए ना। ओह ओके सर, नहीं अभी वो भूपिंदर मैम का कह रहे हैं तो he can see that, अगर नहीं होगा then I will definitely come over। आप तो ऑथराइज टीचर भी हैं सैमवांगों के लिए। हाँ जी सर, हाँ जी, फॉर्चुनेटली मुझे मिल गया था, मेरे थोड़ा अच्छा था। डेफिनेटली अगर नहीं होगा तो आई विल डेफिनेटली मैं बता दूं। ग्रुप के लिए आप एक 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 क्लास ले लो। एक जूम मीटिंग ऑर्गेनाइज कीजिए पिंकी मैम, और लाइव सेशन हम लोग को दिखाइए। ठीक है, जब भी सर बोलेंगे दैट आई विल टेक इट। ठीक है सर। पर मैंने देखा है कि V4 के साथ V8 भी जब करते हैं तो ज्यादा बैक में रिलीफ मिलता है। हाँ, क्योंकि अगर क्रॉनिक कंडीशन है तो कोर पे काम करना होगा ना। So, फ्रंट एंड बैक दोनों करेंगे तो कोर पूरा स्ट्रेंथन हो जाता है। हाँ, क्योंकि मैंने ये काफी करा है प्रैक्टिकल मेरी प्रॉब्लम के साथ में, तो V8 भी सब साथ में लेते हैं तो ज्यादा फर्क पड़ता है। बिल्कुल। हाँ जी बिल्कुल, एंड सेम सर होता है अगर V8 में हम करते हैं तो दैट टाइम यू आल्सो डू V4 इफ वी हैव एनी लाइक यू नो ओवेरियन जैसे कुछ भी है सेंट्रल लाइन में ऑल दैट हमारे थायराइड अगर हार्मोनल इश्यूज खासकर है तो अगर हम कंबाइन V8 V4 करेंगे तो वी विल डेफिनेटली गेट द रिजल्ट। यस यस, थैंक यू लीना जी फॉर पिकिंग अप दिस पॉइंट। कॉम्बिनेशन ऑफ V8 V4 इज डेफिनेटली वेरी गुड, नो डाउट। यस। सो ग्रुप चैट में क्वेश्चन है अबाउट GB सिंड्रोम। ओके, सो GB सिंड्रोम इज गुलियन-बेरी सिंड्रोम। सो गुलियन-बेरी सिंड्रोम में क्या होता है, या तो बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन होता है जिसके कारण हमारा इम्यून सिस्टम नर्व्स को डैमेज करता है। ठीक है, एंड इसके लिए काफ़ी कॉस्टली इंजेक्शन देते हैं मॉडर्न साइंस में, और बट ये ठीक हो जाता है, कभी कभी प्रॉब्लम भी करता है, बट अगर अच्छे से ट्रीट करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। जनरली आँख होल्डनेस होता है।
लिटिल बिट ऑटो इम्यून काइंड ऑफ आता है, बट ये एक्यूट कंडीशन होता है और रिजॉल्व हो जाता है, इट्स नॉट अ क्रॉनिक कंडीशन. सो विद इन अ मंथ पेशेंट रिकवर कर जाते हैं, प्रॉपर एक्सरसाइज करने से चला जाता है. सडन होता है, आ कोल्डनेस होता है जनरली. सो आ कोल्डनेस रिलेशन कॉन्स्टिट्यूशन से करके इम्यून सिस्टम को हार्मोनाइज करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा. सर कल मेरे फादर इन लॉ के केस में भी आपने बोला आ कोल्डनेस सेडेट करने के लिए. सर उनके हाथ में जो ब्लड जो अपीयर हो रहा है वो क्या है सर? वो इंटरनल इंजरी है. कभी कभी जो मेडिसिन लेते हैं ना हाई हार्ट के पेशेंट्स लोग, एंड ये ब्लड को ब्लड थिनर लेते हैं, उससे पर साइड इफेक्ट्स होता है वो. तो सर आ कोल्डनेस आई मीन जो उनका कॉन्स्टिट्यूशन आ कोल्डनेस नहीं मैंने उसके लिए नहीं कहा था. आ कोल्डनेस इसलिए कहा था कि उनको जो अटैक आया है उसके लिए कहा था. उसके लिए ये तो मेडिसिन का साइड इफेक्ट है, ये धीरे धीरे जाएगा, धीरे धीरे जाएगा. इसके लिए कुछ नहीं कर सकते सर? नहीं, इसके लिए क्या है, मेन तो मेडिसिन बंद करना होता है ना पहले मेडिसिन. अब उनके केस में अभी आप बंद नहीं कर सकते हैं. अभी नहीं बंद कर सकते हैं. सो इसलिए अभी इसके ऊपर नहीं ध्यान देना, आपको एनर्जी हार्मोनाइज करना है, वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगा. सर कोल्डनेस ड्राइनेस एंड हीट सही रहेगा सर? वो टाइप 2 में उनका. हाँ अभी ले सकते हैं कोल्डनेस ड्राइनेस हीट करिए, फिर कैसा रिस्पॉन्स आता है देखिए. सर वो फॉरगेट कर रहे सर, चीजें भूल जा रहे हैं. तो फिर कोल्डनेस 4 दिन हॉस्पिटल से आए हैं तो उनको लग रहा है कि अभी उनको 2 दिन ही हुआ है और लोगों को भी पहचानना थोड़ा सा कम है. तो कोल्डनेस ह्यूमिडिटी एंड विंड लीजिए, बेटर होगा. ओके सर, ठीक, थैंक यू सर. सर अगर किसी को 7 साल पहले अगर जीबीएस होता है तो वो सुधरने के चांसेस रहते हैं या नहीं? 7 साल तो अभी कैसे है, पैरालाइज तो नहीं है ना सर? मूवमेंट है अभी. मूवमेंट है, मूवमेंट है. अगर क्रॉनिक है तो मे बी यूनिट कोल्डनेस भी हो सकता है. तो ये प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हुआ है इस कारण से ये इतना क्रॉनिक हो गया, बट जनरली जीबी सिंड्रोम ठीक हो जाता है. तो आप कॉन्स्टिट्यूशन निकालिए, अगर आ कोल्डनेस है तो आ, नहीं अगर यूनिट अगर क्रॉनिक हो गया तो मे बी यूनिट कोल्डनेस आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा. हाँ सर, थैंक यू सर. सर जी हेलो. हाँ जी, सर मैंने आपको रिपोर्ट भेजी थी जो जीबी स्टोन और उसकी उनको स्पाइन प्रॉब्लम भी है, डिस्क बल्ज है सर्वाइकल में, वर्टिगो है, प्लस क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, और ओवरीज दोनों रिमूव कर दी थी उसको. बेसिक प्रॉब्लम उसको जो है वो नेवल के आसपास उसको बहुत पेन होता है, उसी से वो डायग्नोस कराने के चक्कर में उसका ओवरीज डायग्नोस हुआ कि इन्फेक्टेड है. okay. तो वो ओवरीज निकाल दिए, फिर भी उसका वो पेन नहीं गया. फिर बाद में और फिर चेकअप कराने गई तो जीबी स्टोन डिटेक्ट हुआ. फिर उसका ट्रीटमेंट लेती रही बट उससे भी उसका कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं आ रहा है वो नेवल के आसपास वाले पेन में. बाकी वर्टिको तो मैं इस पे करती हूँ, लोअर अपर कोर लोअर कोर पे, अपर कोर पे स्पेशली ज्यादा करती हूँ तो वर्टिको कंट्रोल में रहता है. बट वो नेवल का दर्द नहीं जा रहा है, वो डायग्नोज भी नहीं हो रहा है. उसने बहुत सोनोग्राफी है वो सब कर लिया. okay. क्या हो सकता है सर? और जीबी का ऑपरेशन हो गया, सॉरी ओवरी का ऑपरेशन हो गया. ओवरी ही निकाल दिए दोनों. दोनों दोनों क्या एज है? 59. अभी 50 के आसपास होगी. ममता जी नाम है ना? हाँ. 59 इयर्स. ऑपरेशन कितने दिन से पेन है? तो वो तो काफी 10-11 साल बताती है. जब ओवरीज निकाले उससे पहले से वो पेन, वो अब मतलब वो सुबह जब फ्रेश होके आती है तो उसके बाद पेन बढ़ जाता है, बढ़ती है. और अभी वो कुछ दिन पहले इतना सीवियर हो गया कि फिर से वो डायग्नोस करवाने गई, पूरा सारे चेकअप करा लिए, ब्लड टेस्ट यूरिन टेस्ट ये वो जितना सर डॉक्टर्स ने बोला, लेकिन वो डायग्नोस ही नहीं हो पाया क्या है. अच्छा, इंटरेस्टिंग. सर इसमें ऐसा तो नहीं हो सकता कि नेवल डिस्प्लेसमेंट का ही केस हो? भूख लगी है. वो भी करवा चुकी है, वो नेवल का डिस्प्लेसमेंट का ट्रीटमेंट करवा चुकी है. इसमें कॉन्स्टिट्यूशन निकाला आपने? सर आ कोल्डनेस है और यूनिट भी कोल्डनेस एक्सेसिव ही है. तो आपने कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट किया इनका?
हाँ किया तो भी इफेक्ट नहीं आ रहा है उसमें। अच्छा मैं एक बार फिर से हिस्ट्री लेके भेजूं क्या? हाँ हिस्ट्री लेके भेजिए। कॉन्स्टिट्यूशन और कि मैं यूनिट कोलनेस अप्लाई किया था तो उसको अच्छा तो लग रहा था बट वो पेन बार बार आ ही रहा है। नहीं तो इसको आपको लूनर सिस्टम से ट्रायरिन से लूनर सिस्टम से नेवल के पास है तो फ्रंट कोर या बैक कोर ओके पेन किस तरफ आता है फ्रंट की तरफ आता है या बैक की तरफ जाता है? नेवल से फ्रंट की तरफ आता है या बैक की तरफ ऐसा कुछ है इंडिकेशन? सो क्योंकि स्पाइन प्रॉब्लम कौन सा सर नेवल का पेन? हाँ नेवल का पेन बॉडी में फ्रंट साइड में आ रहा है या बैक में जा रहा है ऐसा कुछ बता पाते? ऐसा होता है कि स्टार्ट फ्रंट से होता है लेकिन वो लेफ्ट साइड में पूरा चला जाता है फिर पीछे तक चला जाता है वो पेन। लेफ्ट साइड में जा रहा है? लेफ्ट साइड से होके फिर पूरा आगे से स्टार्ट फ्रंट। सो आप लूनर चक्र यूज करिए क्योंकि उनको मोशन के बाद दर्द ज्यादा होता है ना। हाँ हाँ तो लूनर चक्र इन्वॉल्व है। सो लूनर से आप पहले लोअर कोर लीजिए लूनर से सोलर नहीं लूनर से लोअर कोर। हाँ लूनर से लोअर कोर लेके देखिए इस नेवल के पास है दैट मींस ये स्मॉल इंटेस्टाइन की प्रॉब्लम है डेफिनेटली ये स्मॉल इंटेस्टाइन की प्रॉब्लम है। हाँ वही स्मॉल इंटेस्टाइन लग रहा है। क्रॉनिक हो चुका है तो हमें डायमंड लूनर डायमंड यूज करना होगा ठीक है। और सबसे पहले आप लोअर कोर में होमोसेडेट करके देखिए नहीं होगा तो फिर हमें फ्रंट कोर या साइड कोर यूज करना होगा। पहले आप लोअर कोर यूज लीजिए ठीक है कर लीजिए नहीं तो फिर हमें इंटरनल ह्यूमिडिटी या इंटरनल ड्राइनेस चक्रा से मे बी इंटरनल ह्यूमिडिटी चक्रा से होमोसिलेट करना पड़े okay, ये आप करिए okay, साथ में एक बार हिस्ट्री भी शेयर करिए। और नहीं तो अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन श्योर है तो आप यूनिट कोल्डनेस सेडेशन करिए कॉन्स्टिट्यूशन से एंड यूनिट कोल्डनेस सेडेशन के साथ में आप ये लूनर डायमंड यूज करिए ठीक है सर। ठीक है फिर मुझे करके देखिए फिर बताइए। ओके थैंक यू। और साथ में आप इमोशन भी ऐड कर सकते हैं क्रॉनिक पेन है तो दैट मींस कि सैडनेस एंड फियर भी हो है वो सैडनेस तो बहुत ज्यादा है हाँ फियर भी है हाँ तो ये दोनों भी साथ में सेडेट करके देखिए तो आराम आ जाना चाहिए। सर ग्रेटिट्यूड और लव टोन करना है हाँ न्यूट्रो इमोशंस को टोन करिए। ओके सर ओके सर थैंक यू सर। सुजोक में हम लोग नेवल डिस्प्लेसमेंट को ट्रीटमेंट कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं तो बहुत सिंपल है ये तो V8 एक्सरसाइज से भी हो जाता है कॉरेस्पोंडेंस सिस्टम से भी हो जाता है। नेवल के कॉरेस्पोंडेंस को स्टिमुलेट करेंगे चेक करेंगे जैसे हाथ को ऐसे करके चेक करते हैं ना। ओके सर ये यूट्यूब में देखी हूं सर। हाँ उसमें चेक करने टाइम थोड़ा ध्यान ये रखना है कि पेशेंट दोनों पैरों से सेम लेवल में खड़े रहें ठीक है सर। तो फ्लैट पोजीशन पे दोनों सेम लेवल में खड़े होके करेंगे तो बेटर होता है। ओके सर वर्टिगो में हम V4 V8 करवा सकते हैं? हाँ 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 बहुत अच्छा है बहुत। उसमें तो अगर आप लोग अपने पेशेंट को सिर्फ ये पूरे बॉडी का भी नहीं कराएंगे जब पिंकी जी अगर सिखा देंगे तो नेक का ही अगर सिर्फ सारे वर्टिकल एक्सिस को अगर आप एक्सरसाइज करते हैं ना एक्टिवेट करते हैं जस्ट नेक से तो आपके पूरे बॉडी में चेंजेस फील होंगे। आप सारे मतलब V1 to V8 अगर आप सबका अगर बैठे बैठे अगर आप कर लेते हैं और पेशेंट को करा देते हैं ना पहले आप खुद फील करेंगे कि आपके बॉडी में एनर्जी चेंज हो जाती है वो वाइब्रेशन आप फील कर सकते हैं अपने बॉडी में। ओके सर जो लोग रेगुलर करते हैं उनको बॉडी में वो फील होता है। और बीइंग एनर्जी हीलर सुजोग थेरेपिस्ट हम लोगों को इधर मेडिटेशन और ये सैमोंगोंग कुछ ना कुछ करना चाहिए इसलिए प्रोफेसर ने डेवलप किया है ताकि हम अपनी एनर्जी को मेंटेन कर सके। तो मुझे एक्चुअली कंफ्यूजन था वो कि वर्टिगो में अगर वो V4 करेगी V8 करेगी तो उसका नेक का मूवमेंट होगा ज्यादा तो उसको प्रॉब्लम ना हो फिर। अगर अगर होता ही है उसमें ज्यादा नहीं करना होता है अगर V4 में जस्ट स्लाइट मूवमेंट होता है। अगर आपको नेक का मूवमेंट नहीं भी करना तो हैंड से आप मूव कर सकते हैं ये जस्ट ऐसे स्ट्रेच करके हैंड से हाँ सिर्फ हैंड से स्ट्रेच स्ट्रेट करके स्ट्रेच करके कर सकते हैं
V4 ऐसे होता है, V8 ऐसे होता है, इवन पूरा हाथ का भी नहीं कर रहे हैं आप, सिर्फ इतने एरिया का भी अगर आप स्ट्रेच कर रहे हैं ना, देन ऑल्सो आपको रिजल्ट मिलेगा. इट्स सो इफेक्टिव, इट्स वेरी इफेक्टिव. राहुल जी, जो सर ने अभी बताया, आप अपने पेशेंट को वो बता सकते हैं? यस यस मैम, यस मैम, थैंक यू. मैं एक्चुअली मैं इसलिए नहीं बताता हूँ क्योंकि मैं प्रैक्टिस में नहीं हूँ, ठीक है? तो जो चीज प्रैक्टिस में मैं नहीं कर रहा हूँ इसलिए मैं उसको नहीं पढ़ाता हूँ, नहीं बोलता, इसलिए मैं, पिंकी जी डेली प्रैक्टिस कर रही है तो इसलिए मैंने पिंकी जी को बोला है, ठीक है? Sir, yes, I am religiously doing it. Yes. But my salmon gong I know ki aap log 3-4 log Zoom mein meeting karke and every day you people are doing. So not every day. Zoom is Saturday. It's Saturday hota hai. It's an open platform. Anyone can join. Yeah, anyone can join. But unfortunately, subah ka hai. And you subah 6:30 ka time hai. 6 aur 6:30 ke tha. Pehle 6 tha, abhi 6:30 hai. पिंकी जी प्लीज शेयर करिए ना. हाँ जी, हाँ जी, मैं जो ग्रुप के वो है ना एडमिन, मैं उनको बोल दूंगी आपका, प्लीज लेट मी नो द नेम्स ऑफ हु आर इंटरेस्टेड, तो मैं उनको बोल दूंगी, वो ऐड कर दूंगी. हाँ, ममता जी को आप बोल दीजिए, ममता जी. हाँ जी, हाँ जी, वो सबको ऐड कर, ममता जी के वो ग्रुप. हाँ जी, शी विल ऐड ऑन. हाँ, से विल ऐड, तो ये लोग सीख लेंगे, ठीक है? हाँ जी, पिंकी जी मुझे भी कर देना आप. थैंक यू. बिल्कुल बिना जी, बिल्कुल बिल्कुल जी. यू कैन जस्ट एवरीवन, यू कैन जस्ट टेल मी, मतलब आप ग्रुप में डाल दीजिए तो फिर मैं उनको आगे पास कर दूंगी. मैम लिंक डाल देना, ग्रुप में अपलोड कर लेंगे. नहीं, वो उनका अलग ग्रुप है, उसमें ऐड करते हैं और फिर उसमें वो लोग प्रैक्टिस करते हैं जूम में, तो आप लोग सीख सकते हैं, ठीक है? एक्चुअली जो एडमिन है ना वही करते हैं, सो आई एम ऑलवेज ऑन द बैक सीट. मैं ज्यादा मेरा कुछ अलग थोड़ा है, बट डेफिनेटली मैं उनको आपका बोल दूंगी. क्योंकि वो भी एक चीज है मन का, जो जिसके कारण वो गिरा देता है जीव को ऊपर से नीचे, ठीक है? बट सारा नॉलेज रहते हुए भी नहीं आना इंटेंशनली, मैं कहूंगा सुखी है. Sir, whenever someone needs, I'm always there to help. But I don't like, you know, other. I don't know. मैं उसको कुछ समझ में कभी-कभी होता है. तो या ऊपर वाले का हुक्म है कि I should, you know, उसी में मैं आनंद में ही रहूँ. हाँ नहीं, अच्छा अच्छा. हाँ, न्यूटो है तो अच्छा है ना, न्यूटो में ही तो जाना है सबको. Sir, diabetes में कितने अच्छे result होंगे ये बताइए, medicines छूट सकती है? हाँ जी, मेडिसिन छूट सकता है, इंसुलिन बंद हो सकता है, लेकिन साथ में आपका प्रॉपर लाइफस्टाइल, डाइट होना चाहिए, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन टेस्ट पे कंट्रोल करके लाइफस्टाइल एंड डाइट को फॉलो करना होगा. मैं ब्लॉग लिख नहीं पा रहा हूँ जी. टाइप 1 डायबिटीज बच्ची, 8 साल की बच्ची फॉलो कर रही है एंड लास्ट 4 मंथ से वो विदाउट इंसुलिन है. टाइप 2 के लिए बताइए. टाइप 2 तो आसान है, टाइप 1 ज्यादा टफ है. हाँ, वो तो है. तो मैं बता रहा हूँ, जो टफ चीजें वो ठीक हो रही है तो आसान तो ऐसे ही ठीक हो जाएगा. तो आप सर थोड़ा गाइड करिए ना. I want to leave. मेरा वैसे 8.5 तक हो गया था, अभी 5.6 है, 5.4 है. गुड गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. तो डाइट वाइट तो मैं सब कर सकती हूँ, कोई प्रॉब्लम ही नहीं. कर लेती 5.6 आ गया है ना HbA1c. जी, तो यू आर नॉन डायबिटिक. तो मेडिसिन बंद करूँ स्लोली? क्या स्लोली? स्लोली स्लोली. कितना आ रहा है आपका फास्टिंग एंड पीपी? फास्टिंग 100 या 95 और पीपी आता है 140-150. हाँ, तो कितनी मेडिसिंस ले रहे हैं आप? एजुलिक्स लेती हूँ 1 mf की, 1.5 इन द इवनिंग, बस सुबह एक और शाम को आधी. तो शाम वाली आधी बंद कर दीजिए. आधी बंद कर दूँ पहले? आधे बंद करके फिर देखिए आपका शुगर अगर इंक्रीज नहीं हो रहा, ठीक है, तो इट्स गुड. फिर कुछ हफ्ते बाद फिर दूसरा को कम करिए, इस तरह से धीरे धीरे टैपरिंग डोज में कम करेंगे. आपको वीकनेस फील नहीं हो रही अभी?
वीकनेस तो फील नहीं होती सर, ठंड बहुत लगती है, इतनी सर्दी लगती है। जब यहाँ पे मैं बेंगलोर अभी आ गई हूँ, दिल्ली में तो रह ही नहीं सकती, हर बार मेरे को बाहर जाना पड़ता है। ठीक है, अभी आप रुक जाइए, 15 जैन के बाद आप मेडिसिन कम करिएगा। ओके, क्योंकि मुझे बेंगलोर में भी पूरा रजाई लेके, जबकि ये लोग शीट लेते हैं और मैं रजाई लेती हूँ, बच्चे लोग शीट लेते हैं। नहीं ठीक है, आप 14 जैन तक कंटिन्यू करिए, उसके बाद आप मेडिसिन का डोज कम करिएगा। ओके सर, आप डाइट पे भी कुछ बताएंगे सर? और ठीक है, डाइट आप एक बार मुझे पर्सनल व्हाट्सएप कर दीजिएगा, मैं आपको डाइट भेज दूंगा। ठीक है। और ट्रीटमेंट में जैसे मैं पहले ले रही थी इसका, लंग्स पे, ब्रेन पे और हार्ट पे, तो मेरी ड्राइनेस और हीट कर रही थी। ठीक है, और स्प्लीन पे ह्यूमिडिटी बेंड, और फिर किडनी और लिवर में भी ड्राइनेस एंड हीट दे रही थी। ठीक है। ट्रायोरिजिन? जी, ट्रायोरिजिन मैंने नहीं किया ज्यादा इस पे कुछ भी, उसके साथ ट्रायोरिजिन भी करूं? कर सकते हैं, बट आपका काफी कंट्रोल है। आप लीवर एंड स्मॉल इंटेस्टाइन मेडियन में ऑपरेशन ऑर्डर करके देखिए, कंटिन्यू करिए लीवर और स्मॉल इंटेस्टाइन में। Sir, when it is said we have to work for type 2 on liver, spleen, small intestine and muscles of the body. So muscles neuter finger में आ रहा है, तो neuter finger में operation order sir? हाँ, muscles पे work करने से क्या होता है, एक बार के लिए sugar down हो जाता है, right? कि muscles को use कर रहे थे, but muscles के ऊपर समझ लिए, ये modern science का approach हो गया to control the sugar. But main work हमें liver and SI के ऊपर करना है। Okay sir. अच्छा, लिवर और एसआई पे मेन करना चाहिए, हाँ, ताकि वो एसिमिलेशन उनका वो। हाँ जी। ओके, तो उसमें हीट बढ़ानी पड़ेगी सर? नहीं, आप ऑपरेशन ट्रायोजिन से ऑपरेशन ऑर्डर करिए। ऑपरेशन में ऑर्डर करें, ओके। और उसके साथ ये भी देते रहे, दोनों करें। हाँ जी। ओके, ठीक है सर, मैं आपको मैसेज करती हूँ। हाँ जी। और इतनी ज्यादा ठंड लगने का क्या रीजन हो सकता है? बहुत ज्यादा बॉडी में कोल्डनेस ज्यादा है, आप एक्सटर्नल कोल्डनेस चक्रा में हेट्रोसिडेट कर लीजिए। कभी कभी तो मैं फिर पूरा इसको टोन कर लेती हूँ, एसआई को और स्पाइनल कॉर्ड को, या फिर यूबी को सेडेट कर देती हूँ, बार मैग्नेट लगा लेती हूँ, नहीं तो ऑरेंज कलर की लाइनें खींच लेती हूँ। आप ये एक्सटर्नल कोल्डनेस चक्रा में हेट्रो सेडेट करके देखिए, फिर बताइएगा। ओके, हेलो सर। हाँ जी सर, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है। उनको नी पेन आवाज नहीं कर रही। हेलो, बैकग्राउंड आवाज ज्यादा है सर। एक्चुअली हॉटनेस और कोल्डनेस में कंफ्यूजन है सर, उन्होंने हॉटनेस बीपी इशू नहीं है और ही लाइक्स ओपन स्पेस, पर उन्होंने आ हॉटनेस लिया है। कोल्डनेस में क्या है? कोल्डनेस में सर लाइक चिल्ड ऐसे उन्होंने लिखा हुआ है, बट बाथ विद वार्म वाटर। तो समर में ठंड पानी ज्यादा चाहिए, अगर पेन बढ़ने लगता है 10 साल से बढ़ते जा रहा है, क्या कोल्डनेस हॉटनेस मैंने आई कॉन्स्टिट्यूशन लेके टीम चालू कर दिया है, 2 सेटिंग हो गए आज उसका। ब्लड प्रेशर कोई प्रॉब्लम नहीं है? नो सर, उन्होंने मेंशन तो नहीं किया है।
नहीं नहीं कोई भी दूसरा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है सिवाय नी पेन के. चिल्ले से कितने डिग्री तक पसंद है? एसी का पता नहीं, कभी एसी नहीं किया. अगर ठंड पसंद है? ठंड पसंद है. डर नहीं लगता? ऐसे पेशेंट में और एक क्वेश्चन हम लोग पूछ सकते हैं. ये हर सब में करेक्ट आंसर मिले ये जरूरी नहीं है, बट जैसे कोल्डनेस में जो 2 मंथ है ना हमारे पास, कोल्डनेस का क्या क्या मंथ है? कोल्डनेस का मंथ कौन कौन सा है सर? जनवरी, दिसंबर, जनवरी सर. दिसंबर जनवरी. सो आ कोल्डनेस कौन सा है सर? दिसंबर. उम कोल्डनेस जनवरी. January. तो जिन लोगों में आ कोल्डनेस ज्यादा होगा ना, वो हो सकता है कि दिसंबर मंथ उनको अच्छा नहीं लगे जब ठंड आ रही होती है, ठीक है. और जब ठंड बढ़ जाती है, मतलब कोल्डनेस में चली जाती है, तो उनको प्रॉब्लम नहीं होगी. और जिनका कोल्डनेस बॉडी में ज्यादा होगा, उनको हो सकता है दिसंबर मंथ में प्रॉब्लम ना हो, जनवरी में प्रॉब्लम हो. तो ये भी एक तरीका है, बट ये हर पेशेंट नहीं बता पाते हैं. लेकिन कोल्डनेस की अगर किसी को प्रॉब्लम है तो उनको हो सकता है ऐसे प्रॉब्लम्स भी आएंगे, ठीक है. वो बोलेंगे जब ठंड आने वाली होती है तो उनको प्रॉब्लम होता है, फिर ठंड जब एक बार अच्छे से सेट हो गया तो उनको प्रॉब्लम नहीं होती है. इस टाइप से पेशेंट बोलेंगे आपको, आ कोल्डनेस वालों को ये प्रॉब्लम होगा. कंटिन्यूस रहता है ठंड में, बढ़ता है ऐसा कुछ नहीं? ठंड में भी बढ़ता है मगर वैसे कंटिन्यू चालू ही रहता है. हो सकता है हीट कॉन्स्टिट्यूशन आपका डायग्नोसिस सही है, आपने ट्रीटमेंट शुरू कर दिया, कैसा रहता है रिजल्ट बताइएगा. हो सकता है, ठीक है. और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप फेसबुक पे सुजोग को लेके एक्टिव हुए हैं, जिसका मतलब आपका कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ है. और ये मॉडल भी आपने बनाया है? गुड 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 गुड. आपने अपने सेंटर का नाम दिया है रिसर्च सेंटर? हाँ सर, मुझे रिसर्च सेंटर में काम करना. और ये आपने खुद से ड्रॉ किया ऐसा पूरा मॉडल बनाकर? हाँ हाँ, वो मॉडल बनाया है. क्या आवाज ब्रेक हो रही है? हाँ सर, बस में हो उसकी आवाज. इस टाइप का और एक मॉडल वाइजेक में बनाया था हमारे एक स्टूडेंट ने, उसका वीडियो उन्होंने शेयर किया था. ये तो 2-3 साल पहले की बात है. वो वीडियो बहुत अच्छा बनाया था उन्होंने, 3D बॉटल में पूरा एक्सिस ड्रॉ करके, वो बहुत अच्छा से बनाया था उन्होंने आपके लिए विजुलाइजेशन के लिए. सर इनको फ्रंटल में मिडलिंग में इनको कंफ्यूजन है. क्या कंफ्यूजन हो रहा है त्रिशूल जी आपको? सर फ्रंटल और सैजिटल दोनों का स्पिन वर्टिकल है ना सर? अगर वर्टिकल स्पिन है तो फिर यूनिट में टेकिंग कैसे कर सकते हैं? अगर हॉरिजॉन्टल स्पिन होता है तो उस समय यूनिट में टेकिंग कर सकते हैं, इसलिए निकल सेंटर में जाते हैं. जो वर्टिकल एक्सिस है ना, वर्टिकल एक्सिस है उसी के ऊपर सारे चक्रास हैं, ठीक है. जो वर्टिकल एक्सिस है इसके ऊपर सारे इंटरनल चक्रास हैं,
लेकिन हर एक इंटरनल चक्रास में वर्टिकल एक्सिस, फ्रंटल एक्सिस, सेजाइटल एक्सिस एंड फ्रंटल एक्सिस है, राइट? तीनों एक्सिस हर चक्र क्या है, थ्री डी डायरेक्शन में, थ्री डायमेंशनल है, तो वर्टिकल एक्सिस में सारे चक्रास हैं, लेकिन हर एक चक्रा का तीनों स्पिन है, वर्टिकल स्पिन भी है, सेजाइटल स्पिन भी है एंड फ्रंटल स्पिन भी है। तो जो वर्टिकल स्पिन है वो घूम रहा है वर्टिकल स्पिन चक्रा की तरफ ऑन सहस्रारा के ऊपर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और जो सेजाइटल स्पिन है वो फ्रंट में क्लॉकवाइज, बैक में एंटी क्लॉकवाइज, एंड फ्रंटल स्पिन भी सेम राइट लेफ्ट है। लेकिन अब ये ट्राइजिन से अगर हम देखेंगे तो वर्टिकल स्पिन है वो हेट्रो है, तो उसका वन डायमेंशन है, वन ओपनिंग है, एंड सेजाइटल स्पिन टू वे है, फ्रंट में क्लॉकवाइज, बैक में एंटी क्लॉकवाइज, एंड फ्रंटल स्पिन क्या है वो न्यूट्रो है, वर्टिकल हेट्रो हो गया, सेजाइटल होमो हो गया, फ्रंटल न्यूट्रो हो गया। न्यूट्रो होने की वजह से क्या है, उसको हम यूनिट में भी यूज कर सकते हैं और इंडिविजुअल में भी यूज कर सकते हैं, ओके? लेकिन जो वर्टिकल स्पिन है उसी का कंट्रोल सिर्फ सहस्रारा में है, सेजाइटल एंड फ्रंटल का जो कंट्रोलर होगा वो इधर हॉटनेस, और अगर हॉटनेस इन्वॉल्व है तो सर फ्रंटल में फिर यूनिट ट्रीटमेंट कैसे होगी, डायरेक्शन लेफ्ट से राइट? नहीं, डायरेक्शन लेफ्ट साइड क्लॉकवाइज, राइट साइड एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी राइट साइड क्लॉकवाइज, लेफ्ट साइड एंटी क्लॉकवाइज, जस्ट उसमें चक्रा का साइज इंक्रीज एंड डिक्रीज करेंगे। और कोई क्वेश्चन है या आज की मीटिंग जल्दी खत्म कर दें? सर एक क्वेश्चन था। हाँ जी पूछिए। मधु गुप्ता जी बहुत दिनों से दिल्ली में थी, अब वापस आई हैं, तो बोली जब वो दिल्ली गई थी तो वहाँ का पानी उनको इतना सूट करता है कि वहाँ पे पेन वेन उनको कुछ नहीं हुआ लेग में, पर कलकत्ता एंटर करते ही उनको वापस से वही लेग में जो उनके सोल एरिया है वहाँ पे उनको पेन स्टार्ट हो गया, ऐसा क्यों सर? कलकत्ता का पानी ठीक नहीं। सर उनकी उनके रिलेटिव भी बोलते हैं, वो भी आते हैं कलकत्ता में, तो उनको पेन शुरू हो जाता है, थायराइड है उनको, वो बोलती है ऐसे वो दिल्ली में रहती है थ्रू आउट द ईयर या जब भी वो ठीक रहती है, बट जब भी वो कलकत्ता आती है तो बॉडी में स्वेलिंग पेन ये सब आ जाता है सर। वो ह्यूमिडिटी यहाँ ज्यादा है ना, और अगर बॉडी में ह्यूमिडिटी ज्यादा है, जिनकी बॉडी में ह्यूमिडिटी ज्यादा है उनको प्रॉब्लम ज्यादा होती है, ओके? तो और पानी का भी प्रॉब्लम है, पानी का प्रॉब्लम है, डाइजेशन वीक है यहाँ पे, अगर तो इसके लिए तो हम लोग एफर्ट डालते रहे फिर कोई असर नहीं होगा, क्योंकि वो दिल्ली जाके उनका पेन ठीक हो गया, यहाँ पे रहते रोज पेन का कंप्लेन करती थी, उनका सारा पेन चला गया था बट वही सोल में, और मैं उनका यूनिट में ह्यूमिडिटी सेडेशन करती थी, ह्यूमिडिटी ड्राइनेस और हीट को लेके, बट पेन उनको रहता है सर सोल में एरिया में, तो क्या कर सकते हैं? देखिए कॉन्स्टिट्यूशन हार्मोनाइज करने से आराम आएगा, और अगर कलकत्ता में आने से प्रॉब्लम हो रहा है इसका मतलब कि कहीं ना कहीं डाइजेशन वीक है, गैस की जिनको प्रॉब्लम रहेगी उनको कलकत्ता में प्रॉब्लम बढ़ जाती है, ठीक है? तो उनको बोलिए कि थोड़ा पेट के ऊपर ध्यान दें और डाइजेशन के ऊपर ध्यान दें, उनको गैस रहती है। जी सर अभी तो काफी रिपोर्ट उनके खराब है, आपको दिखाया अभी टाइज भी 7 point समथिंग है एंड शुगर का और कोलेस्ट्रॉल है, ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है सर, कुछ काफी प्रॉब्लम। तो कलकत्ता में सर उनका लीवर और किडनी फंक्शन टेस्ट में कुछ आया सर हम लोगों ने, क्योंकि उनका लेस यूरिनेशन का जो प्रॉब्लम है सर वो हम लोग बहुत दिन से जोर दे रहे थे किडनी फंक्शन टेस्ट कराने के लिए, तो सर आपको रिपोर्ट मैंने शेयर की उसमें कुछ है सर नोटिसेबल? नहीं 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 उसमें कुछ नहीं है, ये जितने प्रॉब्लम्स हो रहे हैं डायबिटीज ठीक होगा, ये किडनी और लीवर की प्रॉब्लम ये ब्लड में नहीं आएगा, जब प्रॉब्लम बढ़ जाती है तब ब्लड में आता है। तो सर उनका यूएसजी भी हुआ है, उसमें भी किडनी में कोई इश्यू नहीं है, यूबी में कोई इश्यू? उसमें कुछ नहीं आएगा, अभी फंक्शन डिस्टर्ब है, एनर्जी लेवल डिस्टर्ब है, फिजिकल लेवल प्रॉब्लम लेट से आता है। सर ये प्रॉब्लम तो उनको 14 साल से है और शुगर उनका अभी रिसेंट है 6 महीने या साल भर का, तो फिर यूरिनेशन क्यों, आई मीन व्हाट इज द कॉज बिहाइंड इट? इसके पहले प्रॉब्लम क्या थी उनको?
सर वही, उनको 14 साल से उनको यूरिन कम होती है। जब आपके पास गए थे तो उस समय उनको पेन वेन था, अभी पेन वेन सब रिजॉल्व है, बट वही है उनका यूरिन नहीं सॉल्व हुआ सर। वही दिन में 1 से 2 बार, मतलब सुबह जो बात के टाइम में, उसके बाद फिर शाम को 4-5 बजे उनको प्रेशर आता है। और दिल्ली गई थी तो ये भी बोली कि उनको दिल्ली में ये प्रॉब्लम भी थोड़ा, मतलब 2-3 बार प्रेशर आ जाता था। ओके जी सर। उनको सबसे पहले चेक करना होगा कि दिन भर में यूरिन कितना हो रहा है, प्रेशर कितनी बार आ रहा, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। एक ही बार सर, सुबह के बाद फिर 4 बजे एक बार, नहीं, नहीं, और फिर शाम को 8 बजे, 8 बजे लेती हैं दवा, उसके बाद रात को होता है। नहीं, वो टाइम नहीं है, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है कितना ml ब्लड हो रहा है, यूरिन हो रहा है, राइट। ओके सो अभी आप लोगों को मैं जब यूरिनरी सिस्टम का पैथोफिजियो पढ़ाऊंगा तो उसमें समझ में आएगा कि मिनिमम कितना यूरिन होना चाहिए, ठीक है। सो मिनिमम अगर 500 ml से लो आ रहा है यूरिन इन 24 आवर्स, 24 घंटे में 500 ml से लो यूरिन आउटपुट है, तो प्रॉब्लम की प्रॉब्लम है, राइट। एंड मैक्सिमम 1.5 लीटर 3 लीटर तक जा सकता है तो नॉर्मल है। ओके अब ये हाँ, तो वो चेक करना होगा, हो सकता है किसी का कम भी होता है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे, सिम्टम्स में कोई उनको बॉडी में प्रॉब्लम जब तक नहीं आए। किसी को यूरिनेशन ज्यादा होता है, किसी को यूरिनेशन कम होता है, बॉडी के मेटाबॉलिज्म के ऊपर डिपेंड करता है। जी सर, वही मैंने नोटिस किया, उनका क्रिएटिनिन भी सही है, उनका सब कुछ सही है। तो कोई वो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, प्रॉब्लम नहीं है, मिनिमम 500 से नीचे होने से प्रॉब्लम है, ठीक है। वो क्यों, वो मैं आप लोगों को पैथोफिजियो में बताऊंगा कि एक्चुअली टॉक्सिंस अगर 500 ml से कम यूरिन हो रहा है तो बॉडी में टॉक्सिंस रह जाएंगे, ठीक है। जो मेटाबॉलिज्म में टॉक्सिंस बॉडी को बाहर निकलना चाहिए वो नहीं निकल पाएगा, तो प्रॉब्लम होता है, ठीक है। सो उससे कम होने पर, जैसे ये एक्चुअली जब पेशेंट एडमिट होते हैं हॉस्पिटल्स में तब चेक किया जाता है, तब मॉनिटरिंग बहुत जरूरी है। जैसे बर्न के पेशेंट में या कोई भी क्रिटिकल पेशेंट में डॉक्टर यूरिन आउटपुट देखते हैं कि अगर मिनिमम 500 ml के नीचे है तो सीरियस हो जाते हैं डॉक्टर्स, इसका मतलब बॉडी में टॉक्सिन्स रह जाएगा तो कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम नहीं है कि दिन में 2 बार हो रहा है यूरिन या 3 बार हो रहा है यूरिन, यूरिन का क्वांटिटी कितना है, फ्रीक्वेंसी इंपॉर्टेंट नहीं है। और उसके वजह से क्या उनको प्रॉब्लम हो रही है, स्वेलिंग हो रही है, अगर यूरिन कम हो रहा है तो बॉडी में स्वेलिंग होगी। सर उनको प्रेशर भी वो बोली थी, मेंशन की थी कि उनको आता भी नहीं उतना, लेकिन जब वो दवा लेती हैं तब उनको होता है, जो उनको नाइट टाइम में ही उनको यूरिन होता है, सुबह में जो 4 बजे होता है वो भी उतना नहीं होता है, तो वो कम बताई थी। लेकिन अगर वो दवा बंद कर दे तो सर, अगर दवा बंद करने के बाद हम लोग अगर चेक करें तब अगर 500 ml भी नहीं है, दैट मीन्स तब प्रॉब्लम है। तो सर वही तो है ना, उनका दवा लेके 14 साल से वो हो रहा है उनको, तो 14 ईयर से दवा ले ही रहे हैं कंटिन्यू। जी सर तो बंद करने से क्या होता है, नहीं होगा सर, और कुछ नहीं होगा, होगा नहीं यूरिनेशन। नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। तो सर 1 वीक के लिए उनको दवा या फिर कुछ 14 ईयर से वो मेडिसिन ले रही है कंटिन्यू। जी सर यूरिन का दवा ले रही है। कौन सा मेडिसिन वो, मैं सर मुझे पता नहीं है वो दवा, अभी मैं आपको नहीं नहीं तो फिर आप दवा भेजिए उनको, रोकिए, 14 साल से एक ही दवा लिए ले रही हैं। ओके सर, ठीक है। तो और स्वेल, अगर मेडिसिन बंद करने से क्या बॉडी में स्वेलिंग हो जाती है सर, ये मैंने पूछा नहीं, फियर से लोग बंद नहीं करते ना सर, क्योंकि वो बोलते हैं टॉक्सिन जमा हो जाएगा, यूरिन नहीं होगा, तो एक फियर है, तो इसकी वजह से दवा बंद नहीं करती है। तो मैं उनसे पूछूंगी इस कंडीशन का, क्या उन्होंने कभी दवा बंद करके चेक किया है बॉडी में, और कोई इश्यू आया है। जी सर पूछिए सर, लिम्फोसाइट अगर बढ़ा हुआ है तो इसका कोई मतलब सर, किडनी फंक्शन टेस्ट में अगर लिम्फोसाइट नहीं, उससे कुछ नहीं, वो बॉडी में इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है, उसे याद। थैंक यू सर। सर यू फ्रीक्वेंसी अगर ज्यादा होती है, मतलब 20 बार से भी ज्यादा, तो उसके लिए सर ने बताया है यूबी में स्पिंचर मसल में जाके काम करने से, हीट हॉटनेस टोन करने से बहुत अच्छा रिजल्ट आया था। 62 ब्रांच ट्रीटमेंट हॉटनेस टोन करने, हॉटनेस टोन स्पिंचर मसल्स में, स्पिंचर यूबी के ड्राइनेस में ट्रेंड करके
सी ये हुआ सर उसके विंड में सर फिर ड्राइनेस से फिर विंड में रन करके फिर उसमें हीट हॉटनेस स्टोन ड्राइनेस के विंड में मसल्स में जाके हीट हॉटनेस स्टोन ये हुआ अगर यूरिन इनकॉन्टिनेंस है यूरिन होल्डिंग कैपेसिटी की प्रॉब्लम है यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम है या फ्रीक्वेंट यूरिनेशन में हमें समझना होगा क्यों है अगर फ्रीक्वेंट यूरिनेशन में हमें फाइंड आउट करना है हो सकता है डायबिटीज हो सकता है फंक्शनल यूरिनरी ब्लैडर की प्रॉब्लम है फ्रीक्वेंट यूरिनेशन हो सकता है या गैस गैस वात बॉडी में बढ़ने से भी फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होता है तो पेशेंट को गैस की प्रॉब्लम रहती होगी तो उसके कारण से भी हो सकता है सर एक बार और रिपीट तो किडनी का प्रॉब्लम तो नहीं हुआ नहीं किडनी की प्रॉब्लम नहीं हुई किडनी की प्रॉब्लम नहीं हुई फ्रीक्वेंट यूरिनेशन में कॉज देखना होगा हो सकता है डायबिटीज भी हो सकता है कोल्डनेस एनर्जी बॉडी में ज्यादा हो या हो सकता है स्फिंक्चर मसल की होल्डिंग कैपेसिटी कम हो यूरिन की यूबी की होल्डिंग कैपेसिटी कम हो तो उस केस में भी हो सकता है और एक गैस के केस में पेट में अगर क्या होता है गैस फॉर्म होता है तो ब्लैडर के ऊपर प्रेशर आता है उस गैस की वजह से प्रेशर आने से वो फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम होती है सर हमेशा नहीं होती कभी कभी होती है और स्पेशली ये कोल्डनेस टाइम में शाम को तो वो आ कोल्डनेस ज्यादा है इसलिए हो रही है और आप लोग चेक करिएगा उस पेशेंट को गैस जब होती है पेशेंट को पूछेगा जब गैस ज्यादा होती है तब क्या फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होता है ओके फ्रंटल यूनिट एक मेरे क्वेश्चन है फ्रंटल स्पिन में यूनिट कब करना है कब इन फ्रंटल स्पिन मतलब कॉन्स्टिट्यूशन की प्रॉब्लम कॉन्स्टिट्यूशन में यूनिट एनर्जी ज्यादा है और वन साइड प्रॉब्लम है तो हम यूनिट में करेंगे फ्रंटल स्पिन में और अगर इंडिविजुअल एनर्जी की प्रॉब्लम है तो इंडिविजुअल एनर्जी पे करेंगे सर आई हैव अ क्वेश्चन हां जी हां जी यस यस एक्चुअली माय सन व्हेन आई डू फिजिकल करेस्पोंडेंस ऑन हिज पाम the plaster is coming out the next moment itself is not sticking to his palm so might be sweating palm is sweating no it's not sweating and his hands and legs are always chill okay rest of the body is warm okay then please check the hemoglobin level what is the age He is only 22. Otherwise, he is fine. Okay. Any other issues? Physical issues? No. Nothing like that. So, how long he is facing this problem of cold? It's from his childhood only. Oh. So. We have to find there is no palm lines also it's not there very little is there in his hands then we need to sedate coldness first you need to sedate coldness from palm and feet hand and feet both are cold or only hand is cold? Yeah hand and feet both okay So hand and feet means maybe we have to sedate coldness from hotness. That is one of the branch level. Okay. From branch level. Okay. And but first start coldness sedation from the constitution whether maybe our coldness or coldness unit coldness based on the constitution. Okay. So first find the constitution. Okay. And. Then we'll decide. Okay. He likes to stay in AC, sir. He likes to stay in chilled AC? Yeah. Chilled AC. Then maybe cold. But he will put his leg inside the pillow so that it will be warm. So maybe coldness. But okay. Try to find the constitution first. Okay. Try to find the constitution. Sir, if somebody is having sweating in hands and feet, then you can sedate hotness from hotness, like regional hotness, hands and feet ho gaya.
Yeah, we can, but that comes on the second level. Means first we have to start from the quantity, then we have to go to the quality. So better to go with first form constitution, then we go to the regional. Okay, sir. Okay. Sir, I want to thank you for after you taught me constitution making. I discussed one case of PCOD, if you remember, one day we were... Yes. He's not getting cured. Yes, so sir. You told me that we'll try treating her once again. Right? Yes, but yes, sir, when I asked her, so she's telling me I'm already fine. All is solved. Wow. But she never told me ki the problem has been cured. So I was under that impression that she's not cured. Okay. But she's perfectly fine and she's getting married now. Oh, wow. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you. Good. So I feel very... Sir, one thing. Yeah. Sir, I have been doing 62 types also, going to the uterus and treating all that way, also sedating humidity and everything. No results were coming. Then finally, when constitution I learned, then I did constitution ban harmonizing. Constitution making only. And that I finished, I did last in September. And that means she is fine since then only. Wonderful, very good. Because now December she is telling me I am fine. Yeah, that's why I want to make you all understand that first we need to harmonize the energy of the body. Okay? Then we should enter into the branch. First quantity, then we have to treat the quality. But generally what maximum therapists are doing, they are harmonizing the... They are harmonizing the branch, then and they are trying to solve the problem because constitution making is tough and this topic is little bit tough, so people are unable to find out the constitution, so they are skipping this. But yes, the professor has told the fundamental is first harmonize the constitution, then go to the branch. So we will get wonderful result. Yes, good. And there is some another question from Jesse about wart and chilibian. Chilibian, the explanation given by Varshuliji is right. That if it is the coldness, then we have to remove the coldness. So the explanation was right in the group. And for wart is actually coldness. It looks like expansion, it looks like hotness. But for skin disease, Dr. Varata has told that we have to see by color. So generally, warts are of coldness color, so black color. So it is coldness energy, okay? It is coldness energy. So we don't have to think about that it is expansion, so it is hotness. No, actually, the wart and everything is because of accumulation of toxins in our body. So if toxins are not able to come out from our body, from the large intestine, then they try to come out through the skin. So skin is also an excretory organ. So that toxin tries to come out. So that toxin is not hotness, but that is coldness. And it is coming out as a color, black color. So it is actually coldness disease. So we have to remove dryness and coldness from the skin, or we need to remove, do heterosedation. Okay, so like that, we need to harmonize it. So any other question? Sir, then lipomas, they are of brown color mostly. Lipoma is not a brown color. It is the skin is from outside. Lipoma is not coming out. It is actually the accumulation of fat or toxin inside the muscles. So it is excessive humidity in muscles. So okay. It is excessive humidity in the liver actually. I've seen a patient who has lots and lots of lipomas on the whole body, full front and back. Yeah. We have to try to treat. I have not treated such patient till now, so I don't have. I'll send you the picture of that
We have to sedate humidity from the constitution, then we have to sedate humidity from the branch, from the liver, like that we can try. But I have not treated any patient. She is diabetic, highly diabetic also, uncontrolled diabetic. Mm-hmm. Diabetic, then we have to first cure the sugar. Okay. Okay, I'll just make the constitution and then I'll put it. Okay, sir. Obese also from the childhood. So it is humidity. Humidity. Sir, she was in class 7th, I think around 12 years, 12 or 13, between 12 or 13. She was lean and thin. And where they were living, she used to pass through some garden, and every time whenever she went that side on those plants, near those plants, she used to get asthma attack. Okay. And doctor used to give her steroids. And as soon as they left that place and came to some other city, and that asthma cured automatically. But in 1 year, she put on 20 kg weight. So that is because of steroid. And she was allergic to some pollen, maybe flower pollen. So that was allergic reaction. Okay. But after that, whole life, she couldn't reduce the weight. Of course, so tried so many times. Yes, yes. So we need to harmonize the kidney and liver. Okay. So, because that toxins is still in the body. And now these lipomas have improved. That is just the toxins in the body. So what treatment should we give? We need to work on liver and kidney, simple. We need to harmonize the energy of liver and kidney first in the constitution. Okay, we'll make first constitution and then yes okay, quantitative and then branch. Okay. Thank you. I'll try then. Sorry, no, it's okay, sir. Yes, sir. In ischemia or infarction, how does modern science help patients, sir, ki 6-7 ghante mein wo normal ho jate hain? What do they do? No. See, they try to reduce the pressure, intracranial pressure. Okay. So brain mein kya hota hai? Brain mein there is no space. So if there is hemorrhage, so the blood pressure, the accumulated blood gives pressure to the adjoining nerves, and that causes the damage. So they try to reduce the pressure, they try to decrease the intracranial pressure. With medication, sir? Yeah, with medication. Because nothing, my father-in-law said ki nothing, koi saline bhi nahi, kuch bhi nahi diya gaya, but... No, injection diye honge, injections were given, medications were given. Saline nahi denge na, saline deke to body mein... Pressure badhega, sir, Fluid badhega, to fluid badhega, to pressure badhega. Pressure badhega, jee. Wo injection ke through usko reduce... Left parietal infarct tha, sir, uski wajah se right side unka paralysis tha. आप लोगों को पूरा मेडिकल मुझे पढ़ाना होता, भी छोड़ोगे आप? जी सर बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है सर. अभी आपके उससे को रिलेट कर रहे, क्योंकि सर उनका पीआई ये था, ट्रांसवीक इस्केमिक अटैक था, क्योंकि वो 6-7 घंटे में रिकवर हो गया. good, तो good, मुझे good, बहुत good. अच्छा लग रहा है सर ये सब रिलेट आपके वीडियो से. और उनका ईसीजी भी देखे, उनको बैडिकार्डिया था, साइनस बैडिकार्डिया, और राइट बंडल ब्लॉक था, तो वो ड्राइनेस है. Good. You are following my all videos. TIA, you remember TIA? Yes, sir. I remember TIA. And aapne jo bataya tha, hemorrhagic hota hai, ischemic hota hai, blood loss. Good. Very good. Correlating, sir. Every report I am studying. Very good. So let me finish the pathophysio videos. Then I will meet. Yes, like sir, very eagerly waiting, sir. Yes. Yeah, like this. We have discussion karna hai, sir. Yeah, topic wise, I will meet like this discussion every Sunday 1 hour. Like this, I will keep for this pathophysio. Maybe may not be on Sundays. I don't know what will be my future plan. But weekly, I will meet like this with pathophysio, topic wise.
So next year, maybe after finishing everything, we will meet. Okay. So there are a few more. Thank you. There are a few more questions in the group. So vitiligo is very tough. It is an autoimmune disorder. So we need advanced knowledge, advanced treatment. So I have not treated any patient. I tried many patients, but few patients I got result, but it takes some time. So now with the knowledge of advanced system, we will try with the advanced immune system and nervous immune system and endocrine system, we will try. So right now for vitiligo, I cannot say anything. Okay, but till you can try pineal gland heterotonification, melatonin treatment. We have some advanced treatment. So I will try and then definitely I will update all of you. Corn is generally dryness. Okay, corn is generally dryness. So when you start pathophysiology class, do let me know, so I'll watch the videos then properly, because now somehow I don't know, one way interaction, you know, is no I will tell all of you to that, please go through these videos. Say video number 10 to 15, please, sir. Yes. So like that, and this week we are going to discuss video number 10 to 15, and then we will have question answer session. Like that, okay. We will go. Yes, that's better. Because then I can focus so much. Yes. Go, it makes me little. Yes. That would be very nice, sir. That would be very nice. Yes. Like that, we will go. Just give me some time. Let me finish all the topics. Okay. Yes, sir. Thank you. No issues. Take your own time. But whenever you start, we'll just be better. Sir, can I ask one question? Yes, sir. Sir, Jain Nun, Sadhviji Maharaj, I'm treating her. So she is having like she had a paralytic attack, and afterwards now they have like right side, the hand is folded only. And with one physio is coming, so with her exercising may much better, but how can I treat with the knowledge of just Sujok? That first part only I have studied, that's so should I sedate on spinal cord or no, tonify liver and brain. Okay. In one hand, tonify liver and brain, because the cause is in the brain, then, and the effect is on the muscles, on the liver. Okay. So liver and brain has long bowel, so we need to tonify liver and brain. But actually we need to do four steps, Suzuki. But if they cannot cooperate, they cannot explain what is happening with each step, then in that case, it is better to go just tonify liver and brain with the bar magnet. And stimulate the correspondence points, and give a ring, massage ring, long yeah. massage. Yes. Also, you can give any small ring and big ring. Yeah. Also, we can give. Sir, I generally believe in like seed therapy. That fenugreek seed, I always try. Yes. That gives long term treatment. Hmm. So can I add one more thing for this correspondence? Yes. Mokta on the side border line of the yes. healthy hand. Yes. That yes. is also really very helpful. Yes. So there are still few questions left in the group, but can we close? Yes, sir. You should have your dinner. Dinner I completed, but this is third meeting from the morning. Sir, BP, hello sir. Haji. Sir, BP 160 hai, lekin unko hot flashes aate hai. So, hotness plus pakadna chahiye isme sir? Nahi. Once, hotness hi lenge. Hotness hi lenge kya? Agar fluctuate honga BP, to hi hotness pakadna chahiye. Ya to fluctuate hoga, aur ya bahut high chala jayega, fir low ho jayega. Fluctuate hoga generally. अच्छा। त्रिशूल जी, अगर आप एक बार आके पूछ सकते हैं क्या है, तो लिखने के पढ़ने में मुझे थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप फटाफट हम लोग बात कर लेंगे। आपके क्वेश्चंस हैं कुछ? नो सर, नहीं, क्या आपने लिखा है कि आपके पेशेंट का
रिजल्ट क्या है उनका, कैसा लग रहा है? बेटर है, चल नहीं पा रहे। हाँ बेटर है। टेन से टेन, यूनिट सिक्स। अच्छा, ब्रांच में फ्रंटल नहीं किया। ब्रांच में आप साइड बॉर्डर पे आ जाइए ना। साइड बॉर्डर नहीं, सेरेब्रल पेशेंट, उनको प्रॉब्लम क्या है? इनबैलेंस है और स्पीड डिले। अच्छा, इनबैलेंस है। नहीं नहीं, साइड बॉर्डर पे नहीं आना होगा, साइड बॉर्डर पे नहीं आना होगा। आप इनका मुझे हिस्ट्री, राइट साइड पैरालिसिस। आप इनका, आपने क्या क्या ट्रीटमेंट किया मुझे व्हाट्सएप करिए। आप इनका, आपने इनका क्या क्या ट्रीटमेंट किया मुझे व्हाट्सएप करिए, फिर मैं बताता हूँ आपको। ठीक है, प्लीज शेयर इन ग्रुप आल्सो। हाँ, या ग्रुप में शेयर करिए, ग्रुप में करिए। ठीक है, फिर हम लोग बात करते हैं। ठीक है, चलिए। ठीक है, ओके। स्माइल, थैंक्स सर। स्माइल, थैंक्स। स्माइल, थैंक्स। थैंक यू सर। स्माइल, थैंक यू सर। स्माइल, थैंक्स सर। स्माइल, थैंक्स सर। स्माइल नाइट।